नमस्कार स्टूडेंट। पहले मैंने आप मेरी पिछले जो वीडियो थी उसमें 2 अंकों की 3 अंकों की, अब मैं 4 अंकों के गुना सोल्व करने का तरीका बताऊंगा मात्र कुछ मिनट में। ठीक है जी। जैसे 2 है, 4 है, 8 है, 7 है, 9, 5, 4, 3 इसकी गुना करेंगे। वैसे करेंगे बहुत लंबा टाइम चल जाता है, बट एक लॉजिक अलग से कुछ करना है, देखते हैं। तो इसमें पहला स्टेप क्या है? 1 2 3 4, 1 2 3 4, 4 संख्याएं तो 4 और 4। ठीक है। इसमें सबसे पहले वही स्टेप नंबर 1। नंबर 2 आपका स्टेप क्या है? 1 2 3 4, 1 2 3 4। अब इसमें इसको और इसको करना है। ठीक है जी। अब आ जाओ नंबर 3 के स्टेप पे। 1 2 3 4, 1 2 3 4। इसको इससे करना है, इसको इससे करना है, फिर ऐसे करना है। अब नंबर 4 के स्टेप पे आ जाओ। 1 2 3 4, 1 2 3 4। अब आपने क्या करना है? इसको इसको और इसको और इसको। ठीक है जी। अब नंबर 5 स्टेप क्या आपका? 1 2 3 4, 1 2 3 4। इसको छोड़ देना है, इसको इसको और इसको। अगले स्टेप पे चलते हैं नंबर 6। नंबर 6 1 2 3 4, 1 2 3 4। इसमें अब आपने क्या करना है? इसको और इसको करना है। ठीक है जी। नंबर 7 1 2 3 4, 1 2 3 4। इसको इससे करना है। ये 7 स्टेप है। ठीक है, ये 7 स्टेप है। ये अगर समझ में आते तो ये हम अच्छे से कर लेते हैं। सिंपल है। 1 2 3 4 5 6 7, सातों स्टेप में कैसे करना है जरा ध्यान से देखना। मैं आपको एक एक चीज बताऊंगा इसमें अच्छे से, तो देखना। 3 7 21 पहला पॉइंट मेरा ये देखो। पहला स्टेप दाएं से बाएं, ऊपर से ऊपर की ओर चल रहा हूं मैं। 3 7 21, 2 बच गया। 3 8 24 और 7 चौके 28। 24 और 28 कितने हो गए? देखो ध्यान से। ठीक है, जोड़ लेते हैं अगर नहीं आ रहा तो। 24 28 52 होते, 8 4 12, 2 और 2 4 और 1 5, और प्लस में जो आपका पहले से शेष था 2 जो आपकी हासिल थी वो जोड़नी है। जोड़ दी। कितने हो गए? 54। 54 का आपने क्या लिख देना? 4। अब आपके पास 5 बच गया है। ठीक है जी। तीसरे स्टेप में मेरे पास ये था, तो सेम 3 चौके 12 और 5 7 35, 12 35 और 4 8 32। ठीक है जी। 2 5 7 और 2 9। ठीक है, 3 और 1 4 और 3 7, हासिल 5, 84। 84 का 4 आ जाएगा यहाँ पे। अब चौथा स्टेप मेरा ये है, तो मतलब 3 दूनी 6 और 9 7 63। ठीक है जी। फिर क्या? 5 8 40 और 4 चौके 16, और प्लस में ये 8 आपका जो शेष था वो 16 8 24, 24 और 40 64, 64 और 63 167, 167 और 6 कितने हो गए?